बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। उसके बाद लाखों करोड़ों दरूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। कुकिंग विद कैसर के साथ में हूँ कैसर क्रैशी, आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुकिंग विद कैसर। उम्मीद है कि सब लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन ग्रीन रोस्ट, जो कि बनाना निहायत ही आसान है। तो आइए देखते हैं कि चिकन ग्रीन रोस्ट कैसे तैयार होता है। बड़ा प्रेशर ग्रीन चिकन रोस्ट के लिए हमें चाहिए ये 3 कप दही है, 2 चम्मच 2 टेबल स्पून ग्रीन चिली पेस्ट, 2 टीस्पून अदरक लहसन का पेस्ट, 3-4 लेमन का जूस, नमक है 1 टीस्पून के बराबर हम डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा हम फूड कलर इसमें ऐड करेंगे 1 पिंच के बराबर। ये मेरे पास एक चिकन है, इसको मैंने सिरका लगा के धो लिया था ताकि इसका जो एक्स्ट्रा खून शून है वो निकल जाए। अब इसको हम इसमें मैरिनेट करेंगे। इसको हमने अच्छी तरह से मैरिनेट कर लिया। इसमें हम 2 टेबल स्पून के बराबर ऑयल डालेंगे, फिर इसको मिक्स कर लेंगे। ग्रीन चिकन रोस्ट हमारा अच्छे से मैरिनेट हो गया। अभी हम इसको 2-3 घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे, फिर उसके बाद इसको अपने ही पानी में हम इसे स्टीम करेंगे। 2 घंटे हो गए हैं। अभी हमने इसको ये कढ़ाई में लगा दिया है। इसको अब मीडियम फ्लेम पर हम 20 से 25 मिनट के लिए अपने ही पानी में पकने देंगे। 20 से 25 मिनट हो गए हैं। रोस्ट हमारा अच्छी तरह तैयार है माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। देखें कितना प्यारा कलर इसका है, बेहतरीन कलर, बिल्कुल ग्रीन और एकदम यमी सा है। उम्मीद है कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। अगर हमारी रेसिपी पसंद है प्लीज़ इसको शेयर करें, लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।